आज मैं आपसे एक ऐसी रेमेडी शेयर करूंगी जिसे आप हर्बल टी की तरह, ग्रीन टी की तरह, काढ़े की तरह और कैसे भी दवाई की तरह कैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टेस्ट में बेस्ट और फ़ायदे भी बहुत हैं। हम बनाएंगे आज। सब लोग खांसी जुकाम से बदलते मौसम में बहुत परेशान हैं। हर बच्चे को, बड़े को, सबको खांसी जुकाम अच्छे से परेशान कर रहा है और दवाइयाँ खानी पड़ती हैं। तो उसके लिए मैं ये आपसे नुस्खा शेयर कर रही हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी होस्ट और दोस्त संगीता। मेरे घर की रसोई में आपका स्वागत है। ये हम बनाएंगे संतरों से। और संतरे ये मैंने लिए 2 संतरे। इनका मैंने जूस निकाला। ये देखिए, ये मैंने इस तरह से निकाला, ऐसे प्रेस करा और जूस निकल गया। वैसे मैंने ये जूसर से निकाला है, जो जूस निकालने की मशीन है उससे निकाला है। और इस तरह से दबाने से भी बहुत, जैसे नींबू निचोड़ते हैं, इस तरह से भी संतरे का रस बड़े आराम से निकल जाता है। और ये मैंने रख दिया पानी को उबलने के लिए। हमें उबलता पानी चाहिए, बिल्कुल। पानी उबल रहा है हमारा, इतने मैं इसमें डालूँगी। जितना आपको बनाना है उस हिसाब से आप नमक डालिए। ये मैंने लिया काला नमक, ये सेंधा नमक और ये कुटी काली मिर्च। कुटी काली मिर्च को आप थोड़ा ज़्यादा लें तो ज़्यादा फ़ायदा करेगी। और इसमें हम डालेंगे जूस जो हमने संतरे का निकाला और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे ये उबलता पानी, जो मैंने पानी उबाला था। और अब आप इसको सिप सिप करके गरम गरम पीजिए। ये आपको बहुत फ़ायदा करेगा। मेरे को खुद को बहुत फ़ायदा कर रहा है। आप इसको एक बार ट्राई कीजिए और मुझसे अपने आप एक्सपीरियंस को शेयर कीजिए कि आपको कैसा लगा।